दोस्तों अगर आप एक मिनी फ्रिज खरीदना चाहते हैं तो ये है एलजी का 43 लीटर का मिनी फ्रिज। इसे आप कहीं भी ले जा सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। छोटी जगह पर बहुत ज़्यादा काम में इसको आप ले सकते हैं। इसमें बहुत ही बढ़िया कंप्रेसर लगा हुआ है जो कि स्मार्ट कंप्रेसर है, और ये मिनी है, बिजली भी कम खाता है, और इसको मिले हुए हैं 3 स्टार। ओके, और काफ़ी अच्छा है। इसमें देख सकते हैं इसका फ्रीजर और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें भी इसमें आ जाएंगी। जैसे आप कोल्ड ड्रिंक वगैरह इसमें रख सकते हैं, फ्रूट वगैरह, वेजिटेबल वगैरह, जो भी है, घी दही जो भी अपना रख सकते हैं आराम से। तो काफ़ी अच्छा है, पावर सेविंग है, और ब्रांड की तरफ से 10 साल की कंप्रेसर वारंटी मिलती है जो कि बहुत बढ़िया 43 लीटर के साथ वर्क करता है। फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं, लिंक मैंने कोने में ऊपर लगा दी है दोस्तों।